अबे साले किसने मारा? आजा भाई पार्टी करते हैं। ओए चश्मिश में बाजार जा रही हूँ, तू यहीं रहियो। आइडिया। अरे बीबी तुम थक जाओगी, लाओ मैं लेके आता हूँ। ठीक है पर जल्दी आ जाना। लो बाबू भैया अब आइसक्रीम खाओ। ठीक है मोटे के घर चलते हैं पार्टी करने। मोटे, ओ मोटे दरवाजा खोल। रामू ये मोटा दरवाजा क्यों नहीं खुल रहा? रुक जा मैं देखता हूँ। अरे मोटा तो लटक गया। दोस्तों नेक्स्ट पार्ट के लिए लाइक और सब्सक्राइब कर लेना।